होशियार, तमाम गाड़ियों और मोटरसाइकिल के मालिकान तवज्जो फरमाएं। ट्रैफिक पुलिस पेशावर बहुत जल्द गैर रजिस्टर्ड मोटरसाइकिलों और गाड़ियों के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज करने जा रही है। 17 फरवरी 2023 से कबल अपनी गाड़ी और मोटरसाइकिल की रजिस्ट्रेशन करवा लें। बसूरत दीगर बगैर रजिस्ट्रेशन या अप्लाइड फॉर गाड़ी और मोटरसाइकिल को तहवील में ले लिया जाएगा। एक्साइज ऑफिस से रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद ही मालिकान गाड़ी और मोटरसाइकिल हासिल कर सकेंगे। इसी तरह एक साथ पर दी जाने वाली गाड़ियाँ या मोटरसाइकिल एक्साइज ऑफिस से रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद खरीदार के हवाले की जाएंगी। जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। किसी भी कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए आज ही अपनी गाड़ी और मोटरसाइकिल की रजिस्ट्रेशन करवाएं। रजिस्ट्रेशन की आखिरी तारीख 17 फरवरी 2023 है।